Welcome students. In our previous lecture, we saw that Cowley tells the reader that he never liked the time of life when he was engaged in political affairs at the time of civil war, because this was not his original plan for life, and he never wanted this sort of life. He always wanted to follow his passion for poetry. So now let us continue our essay. I met with several great persons whom I liked very well, but could not perceive that any part of their greatness was to be liked or desired, no more than I would be glad or content to be in a storm, though I saw many ships which rid safely and bravely in it. A storm would not agree with my stomach if it did with my courage. So Cowley is saying that at the time of civil war, he was banished from his country, okay, and he lived at the court of Paris along with the queen. At that time he met with several great persons whom he liked very much, but he could not understand that any part of their greatness was to be liked or desired. Okay, he says that he liked their greatness just because it was the time of पब्लिक स्टॉर्म, इट वॉज द टाइम ऑफ सिविल वॉर. यहाँ जो पब्लिक स्टॉर्म या स्टॉर्म की जो बात हो रही है, ये स्टॉर्म आया है सिविल वॉर के लिए, ओके. और ये जो ships यहाँ पर आप वर्ड दिख रहे हैं, ये ship आया है people के लिए आया है, लोगों के लिए आया है, ओके. Cowley says that I met with several great persons. So he met with several great persons at the time of his banishment in Paris, whom I liked very well. Whom he liked very well, but could not perceive that any part of their greatness was to be liked or desired. But he could not understand that any part of their greatness was to be liked or desired. लेकिन उनको ऐसा नहीं लगता था कि इन महान लोगों की महानता को पसंद करने की कोई वजह होनी चाहिए या नहीं. He was doubtful about that thing. No more than I would be glad or content to be in a storm. The only reason that he liked them very much because it was the time of civil war. Okay, civil war का time था, वो storm जिसे हम कह रहे हैं, उस वक्त उनको Cowley को उन महान लोगों की greatness थी, वो थोड़ी बहुत अच्छी लग रही थी, because वो time ही कुछ ऐसा था. Thou I saw many ships which rid safely and bravely in it. वो कह रहे हैं कि मैंने ऐसे बहुत सी ships देखी. ships यहाँ जो आया है persons के लिए आया है, people के लिए आया है. ऐसे कई लोगों को देखा which rid safely, जिन्होंने इस storm के अंदर भी बहुत safely और bravely इस storm में जो था उसको survive किया. A storm would not agree with my stomach if it did with my courage. Now he says that this difficult time of civil war was handled very bravely and safely by many people. But he says that the time of civil war was really tough for him because livelihood was difficult at the time of civil war. Livelihood मतलब आजीविका चलाना अपना उस वक्त civil war के time में बहुत मुश्किल था, और Cowley यहाँ उसी की बात कर रहे हैं. And civil war was the time appropriate to show courage, okay, but it was not appropriate for easy and good livelihood. जो सिविल वॉर का टाइम था वहाँ करेज दिखाने के लिए तो appropriate था, but Cowley is saying that it would not agree with my stomach. Stomach जो आया है वहाँ livelihood के लिए आया है, यानी कि अपनी आजीविका चलाने के लिए. वो जो टाइम था वो बहुत मुश्किल या डिफ़िकल्टी से भरा हुआ था. Now I was in a crowd of as many good company as could be found anywhere. Now he is saying, although I was in a really good company at that time because he was living at the court of Paris, okay. Though I was in business of great and honorable trust, and he is saying that he was doing great and honorable work at that time when he was banished from his country, okay. Though I ate at the best table, and he was eating best food with the best possible company of people. जितना भी best food possible हो सकता था उस time में, वो उस वक्त उनको वही मिल रहा था at the time of civil war when he was banished from his country. And enjoyed the best conveniences for present subsistence that ought to be desired by a man of my condition in banishment and public distresses. And he is saying that he was enjoying best possible livelihood.
कन्वीनियंसेस मीन्स सुविधाएं, एंड फॉर प्रेजेंट सब्सिस्टेंस, सब्सिस्टेंस का मीन्स होता है लाइवलीहुड या फिर आजीविका, यानी कि ही वॉज एंजॉइंग बेस्ट पॉसिबल लाइवलीहुड एट दैट टाइम ऑफ बैनिशमेंट. ओके, वो अपने बैनिशमेंट के टाइम में भी पूरी सुविधाएं पा रहे थे और इस चीज़ के लिए वो अपने आप को फॉर्चुनेट मानते हैं. Yet I could not abstain from renewing my old school boy's wish in a copy of verses to the same effect. Yet I could not abstain. Abstain means restrain करना, खुद को रोक पाना. From renewing my old school boy's wish. Renewing यहाँ जो आया है वो resume करने के आया है. He is saying that yet I could not restrain. That he could not restrain himself from resuming his school boy's wish in a copy of poems. जो उनकी school boys की days की जो इच्छा थी वो अपने उसको एक poem के रूप में देने से खुद को रोक नहीं पाए. वो क्या है? Well then I now do plainly see this busy word and I shall never agree. वो चीज़ क्या थी? He is saying that now I can plainly and clearly see this busy word. ओके, अब वो कह रहे हैं कि अब इस वक्त जो है सिविल वॉर के टाइम में वो इस पूरे वर्ल्ड की जो बिजी वर्ल्ड है उसकी क्लियर पिक्चर देख पा रहे हैं. एंड आई शैल नेवर एग्री एंड ही विल नेवर एग्री विद द स्टेट ऑफ वर्ल्ड, कि उनको क्योंकि इस तरह की जिंदगी कभी भी पसंद नहीं थी इसलिए वो कह रहे हैं कि आई विल नेवर एग्री विद द स्टेट ऑफ वर्ल्ड. ओके, एंड आई नेवर देन प्रपोज टू माई सेल्फ एनी अदर एडवांटेज फ्रॉम हिज मैजेस्टीज हैप्पी रेस्टोरेशन बट द गेटिंग इन टू सम मॉडरेटली कन्वीनियंट रिट्रीट इन द कंट्री. यहाँ जो मैजेस्टी की बात हुई है, हिज मैजेस्टी, ये चार्ल्स सेकेंड के लिए आया है. और रेस्टोरेशन जो है, ये जो मोनार्की जब वापस आ गई थी आफ्टर सिविल वॉर, सिविल वॉर जब एंड हो गया था उसके बाद रेस्टोरेशन का टाइम आया था, यानी कि मोनार्की वापस आ गई थी, राजाओं का जो राज्य था वो फिर से शुरू हो गया था. ये उस वक्त की बात है जब चार्ल्स सेकंड वापस आ गए थे. अब हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं काउले वाज अ रॉयलिस्ट. काउले कौन था? सपोर्टर ऑफ द किंग. वो किंग के सपोर्टर थे इसलिए वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि चार्ल्स सेकंड के वापस आने पर उनको कुछ सुविधाएं जो हैं वो मिल जाएंगी वापस. ओके, क्योंकि सिविल वॉर के टाइम पे ही वाज बैनिश फ्रॉम हिज कंट्री, उनको अपने देश से निकाल दिया गया था. बट जब रेस्टोरेशन का टाइम आया, चार्ल्स सेकंड जब वापस आए, तो ही वॉज होपिंग कि उनकी कुछ एक जो विशेज़ हैं वो पूरी हो जाएंगी रेस्टोरेशन के टाइम पे. यहाँ वो कह रहे हैं आई नेवर देन प्रपोज टू माई सेल्फ एनी अदर एडवांटेजेस फ्रॉम हिज मेजेस्टीज़ हैप्पी रेस्टोरेशन, कि चार्ल्स सेकंड का जो रेस्टोरेशन हुआ एट दैट टाइम ही वॉज जस्ट होपिंग कि उनके कुछ एक उनको एडवांटेजेस मिल जाएंगे. बट द गेटिंग इन टू सम मॉडरेटली कन्वीनियंट रिट्रीट, रिट्रीट होता है वापसी करना इन द कंट्री. ये जो कंट्री वर्ड आया है ये विलेज के लिए आया है. यहाँ जो कावले हैं उनकी इच्छा थी कि वो वापस अपने कंट्री साइड में जा कर के पोएट्री लिखना फॉलो शुरू करें. ही सेज दैट आफ्टर चार सेकेंड रेस्टोरेशन ऑल ही वॉन्टेड वॉज टू रिट्रीट इन द कंट्री टू फॉलो हिज पैशन फॉर पोइट्री. अपनी पोइट्री के पैशन को फॉलो करने के लिए वो अपनी कंट्री लाइफ में वापस जाना चाहते थे. Which I thought in that case I might easily have compassed. Compassed means to get or to attain, यानी पाना. उनको लगा कि ये चीज़ तो वो बहुत आसानी से पा ही लेंगे, as well as some others, क्योंकि इसके साथ कुछ और भी उनकी विशेष थी जो उस टाइम पर पूरी हो गई थी. With no greater probabilities and pretends have arrived to extraordinary fortune. उनकी कुछ और भी इच्छाएँ थी जो कि बहुत अच्छे तरीके से पूरी हो गई थी with extraordinary fortunes, जिनके पूरी होने की probabilities यानी संभावनाएं, और pretends यानी जो दिखती नहीं थी कि पूरी हो पाएंगी, बट वो भी विशेष उनकी पूरी हो गई थी. तो उनको लगा कि अपने कंट्री में रिट्रीट करना, वापसी करना तो बहुत ही आसान काम होगा. कब होगा? जब उनकी चार्ल्स सेकंड के रेस्टोरेशन के बाद. बट आई हैड बिफोर रिटन अ श्रूड प्रोफेसिस अगेंस्ट माई सेल्फ. अब वो कहते हैं कि ही हैड रिटन अ प्रोफेसी अगेंस्ट हिमसेल्फ विच इज़ इंस्पायर्ड बाई अपोलो. ही सेइंग दैट ही हैड रिटन अ प्रोफेसी, प्रोफेसी होती है भविष्यवाणी, अगेंस्ट माई सेल्फ एंड आई थिंक अपोलो इंस्पायर्ड मी इन द ट्रूथ. नाउ ही सेइंग फॉर दिस प्रोफेसी अपोलो इंस्पायर्ड हिम. ओके, दाउ नॉट इन द एलिगेंस ऑफ इट. एलिगेंस मीन्स द ग्रेस एंड द ब्यूटी ऑफ दिस दीज लाइन्स ऑफ पोइट्री. ही इज सेइंग दैट इट्स स्टाइल एंड ग्रेस इज नॉट इंस्पायर्ड बाई अपोलो. अपोलो कौन थे? गॉड ऑफ प्रोफेसी एंड पोइट्री. वो कह रहे हैं कि मैंने अपने बारे में एक प्रोफेसी लिखी थी, काउले ने खुद के बारे में, जो कि किससे इंस्पायर होकर लिखी है? अपोलो से इंस्पायर होकर.
thou neither great at court nor in war. He is saying you are not good at the court. Court जो word आया है वो दरबार के लिए आया है. दरबार means जो राजाओं का जो दरबार होता था उसके reference में आया है. And you are not good in war also. तुम जो हो war में भी अच्छे नहीं हो. Nor at the exchange. Exchange जो word आया है वो trading के लिए आया है. तुम exchange में भी अच्छे नहीं हो. Trading, you are not good at trading also. Nor at the wrangling bars. Wrangling means जहाँ quarrel होता रहता है. Quarreling means झगड़ा होना. ये जो war word आया है ये उस कोर्ट के लिए है जो हम आज यूज़ करते हैं. ये वर्ड कोर्ट यानी जो कचहरी वाला कोर्ट होता है. यहाँ वो कहना चाह रहे हैं thou neither great at court nor in war. That you are not good at court nor in war. You are not good at exchange also. तुम ट्रेडिंग में भी अच्छे नहीं हो. Nor at the wrangling bar. और तुम कोर्ट में लड़ने के लिए भी अच्छे नहीं हो. Content thyself. Content means satisfy yourself with the small barren praise which thy neglected verse does raise. You should satisfy yourself. You should feel contented with the unproductive praise. This barren means unproductive या झूठी प्रशंसा जिसे आप कह सकते हैं. Unproductive praise which is raised by your neglected poems. तुम्हारी जो neglected poems तुमने लिखी है उससे जो तुम्हें थोड़ी बहुत प्रशंसा मिल रही है तुमको उसी से अपने आप को content कर लेना चाहिए. Or you should feel satisfied with this. However, by the feeling of the forces which I had expected, I did not quit the design which I had resolved on. Now he is saying, gradually with the time, I expected that I would lose my interest in the poetry. Cowley is saying कि उनको लगा कि time के साथ साथ शायद वो अपना poetry में interest जो है वो खो देंगे. However, by the failing of the forces, जैसे जैसे उनकी क्षमता कम होती गई. ओके, फेलिंग ऑफ द फोर्सेज विच आई हैड एक्सपेक्टेड, जैसा कि मैंने एक्सपेक्ट किया था. आई डिड नॉट क्विट द डिज़ाइन विच आई हैड रिजॉल्व ऑन. मैंने अपना जो प्लान था जो कि मैंने रिजॉल्व किया था, निश्चय किया था, उसको कभी भी क्विट नहीं किया, यानी छोड़ा नहीं. आई कास्ट माई सेल्फ इन टू इट अ कॉप्स पर्डी. कॉप्स मीन्स पर्डी मीन्स डेस्परेटली. मैंने उस चीज़ को बहुत ही डेस्परेटली फॉलो किया. कावले इज सेइंग दैट आई डेस्परेटली फॉलोड इट विदाउट मेकिंग कैपिटुलेशंस. कैपिटुलेशंस मीन्स किसी तरह का आत्मसमर्पण किए बगैर मैं अपने उस पैशन फॉर पोइट्री को फॉलो करता गया. ऑल्दो ही वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग इट बिकॉज ही इज सेइंग दैट आई एक्सपेक्टेड दैट आई वुड लूज माई इंटरेस्ट इन द पोइट्री बट दिस नेवर हैपन. आई नेवर क्विट द प्लान दैट आई हैड रिजॉल्व. जो भी कावले ने प्लान किया था उसको उन्होंने कभी छोड़ा नहीं, क्योंकि वो लेटर लाइफ में वो वापस अपनी पोइट्री की तरफ जो इंक्लिनेशन था उसकी तरफ वापस आ गए थे. और टेकिंग काउंसिल ऑफ फॉर्च्यून, या फिर भाग्य से सलाह लेकर मैंने अपने उस चीज़ को छोड़ा नहीं, यानी कि भाग्य के विरुद्ध जाकर भी उन्होंने अपने उस पैशन को फॉलो किया. बट गॉड लव्स एट मैन हु सेज टू हिज सोल. लेकिन जो भगवान हैं वो ऐसे आदमियों पर हंसते हैं जो कि अपनी सोल से कहते हैं टेक दाई ईज, यानी कि आराम से काम करो. I meant presently not only with many little encumbrances and impediments but with so much sickness. अब वो कहते हैं कि I meant presently not only with many little encumbrances. Encumbrances होता है किसी तरह का burden होना, and impediments means बाधाएँ आना, कि अब उनकी life में बहुत सारा burden और बाधाएँ आ रही हैं, but with so much sickness, और वो बहुत ज़्यादा sick भी feel कर रहे हैं. A new misfortune to me, जो कि उनके लिए एक अलग ही दुर्भाग्य की बात है. As would have spoiled the happiness of an empress as well as mine. और ये सब जो difficulties that he is experiencing in his life, ये enough है किसी भी emperor को भी sad feel कराने के लिए, क्योंकि इस वक्त वो खुद भी यही feel कर रहे हैं. Yet I do neither repent nor alter my course. फिर भी वो जो उन्होंने अपना जो course है, यानी जो जो राह उन्होंने चुनी है, वो उसको कभी भी रिपेंट नहीं कर रहे हैं, यानी पछता नहीं रहे हैं, ना ही वो उसको ऑल्टर कर रहे हैं. ऑल्टर मीन्स चेंज करना. ओके, इन सब इम्पेडिमेंट्स के बाद भी वो अपना जो डिसाइडेड कोर्स है उसको चेंज नहीं करना चाहते. नथिंग शैल सेपरेट मी फ्रॉम अ मिस्ट्रेस. मिस्ट्रेस वर्ड देखिए, ये जो मिस्ट्रेस वर्ड आया है ये उस चीज़ के लिए है कि कंट्री लाइफ में वापस जाकर अपने पैशन फॉर पोइट्री को फॉलो करने के लिए उसको अपनी कविताओं से प्रेम को ही वो अपनी मिस्ट्रेस बता रहे हैं. ओके, नीदर शैल सेपरेट मी फ्रॉम अ मिस्ट्रेस. अब वो कह रहे हैं कोई भी तरह की जो इम्पेडिमेंट्स हैं, इट
will not separate me from my mistress. Mistress means my love for poetry, which I have loved so long and now at last married. And अब वो कह रहे हैं कि जिसको मैंने बहुत टाइम से लव किया है और अब मैं फाइनली उसके साथ अपने आप को पा रहा हूँ. मैरिड यानी शादी कर लिए, यानी कि कविताओं से शादी करने का मतलब है कि फाइनली उन्होंने अपना पैशन फॉलो करना शुरू किया है. दाओ शी नीदर हैड ब्रॉट मी अ रिच पोर्शन, हालांकि वो उनको लाइवलीहुड के सोर्स के रूप में कभी भी अच्छी प्रूव नहीं हुई, मतलब पोइट्री से वो बहुत अच्छा पोर्शन कमा तो नहीं रहे हैं. नॉर लिव्ड येट सो क्वाइटली विद मी एज आई होप फ्रॉम हर, ना ही वो उसके साथ शांति से रह पा रहे हैं जितना कि उन्होंने कभी होप किया था. नॉट बाय मी एवर शेल यू, अब वो कहते हैं इन सब चीज़ों के होने के बावजूद भी मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा. इसको वो अपनी कुछ लाइन्स में आप रीडर के लिए लिख रहे हैं. कौले सी ही सेइंग दैट नॉट बाय मी एवर शेल यू, यू ऑफ ऑल नेम्स द स्वीटेस्ट एंड द बेस्ट, कि तुम जो कि सबसे जिसका नाम सबसे ज़्यादा स्वीटेस्ट है और जो कि बेस्ट है, तुमको मैं कभी भी फोरसेक नहीं करूँगा. फोरसेक यानी छोड़ देना, यानी कि किसी चीज़ को त्याग देना. यू म्यूजिक बुक्स लिबर्टी रेस्ट यू गार्डन फील्ड्स वुड्स फॉर सेकेंड भी हो सकता है कि म्यूजिस यानी गॉडेस होती हैं ये बुक्स में, लिबर्टी में, रेस्ट में, किसी गार्डन में, फील्ड में या वुड्स में. वुड्स मीन्स जंगल जो होते हैं, वहाँ तुम्हें हो सकता है भुला दिया जाए फॉर सेकेंड भी या छोड़ दिया जाए, बट जब तक मेरी लाइफ है, एज लॉन्ग एज लाइफ इट सेल्फ फॉर सेक्स नॉट मी, जब तक कि लाइफ मुझे खुद नहीं छोड़ देती तब तक मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगा. किसका? पोइट्री का. यहाँ जो कावले बात कर रहे हैं वो पोइट्री के लिए ही उन्होंने ये सारी लाइंस लिखी हैं. दैट नॉर शेल मी एवर नॉट बाय मी एवर शेल यू, कि मेरे द्वारा तुम कभी भी भुलाई नहीं जाओगी. फोर्सेक यानी कि त्याग देना या फिर छोड़ देना. यू ऑफ ऑल नेम्स द स्वीटेस्ट, जिसका सबसे स्वीटेस्ट नाम है, एंड द बेस्ट, जो कि अपने आप में सबसे बेस्ट है. ये पॉसिबिलिटी है कि तुम म्यूजिक बुक्स लिबर्टी रेस्ट में, गार्डन्स में, फील्ड्स में या वुड्स में हो सकता है तुम्हें फोरसेक कर दिया जाए, यानी कि भुला दिया जाए. लेकिन जब तक मेरी लाइफ है, एज लॉन्ग एज आई लिव, आई विल नेवर फोरसेक यू. दैट इज़ ऑल फॉर टूडेज लेक्चर. थैंक यू.